वाह गुड, कितनी सुंदर जेसीबी है, एकदम बेस्ट है। वाह कितना अच्छा लुक जेसीबी का दिया हुआ है, एकदम बेस्ट। सुपर जेसीबी है। वाह एकदम कितनी सुंदर गाड़ियां हैं, एकदम वाह। ये है जेसीबी, ये है ट्रेन गाड़ी, बाइसिकल, वाह बस गाड़ी, टॉम 10 एरोप्लेन, वाह कितनी कितनी सुंदर गाड़ियां हैं, एकदम बेस्ट। एक और है ट्रेन गाड़ी, जेसीबी, बुलडोजर, क्रेन, ये तो भाई है बैलगाड़ी। कितना अच्छा लुक दिया हुआ है, कितनी कितनी अच्छी ये बैलगाड़ी है, कितनी प्यारी से प्यारी बैलगाड़ी है, एकदम सुपर है बैलगाड़ी। वाह गुड है, बहुत खूबसूरत है बैलगाड़ी, एकदम बेस्ट। वाह ये जेसीबी है, कितनी प्यारी से प्यारी जेसीबी है, एकदम वाह सुपर है, चलती है, कितना अच्छा लुक किया हुआ है एकदम। वाह ये है जेसीबी गाड़ी, वाह कितनी प्यारी से प्यारी गाड़ी है, एकदम वाह क्लीन। ये है ट्रेन गाड़ी, कितनी प्यारी ट्रेन है, आगे इंजन है, पीछे डब्बा, कितना अच्छा लुक है इसका, कितना अच्छा इंटरफेस है। ये है ट्रेन गाड़ी, वाह ये ट्रेन गाड़ी है, बहुत खूबसूरत है ट्रेन गाड़ी है। वाह एक और जेसीबी बुलडोजर है, कितना प्यारा सा प्यारा लुक है इसका, एकदम सुपर है। वाह ये है जेसीबी, वाह कितनी अच्छी गाड़ी है, एकदम पावरफुल गाड़ी है, एकदम सुपर। वाह ये है डकमीश बतख, कितनी प्यारी बतख है, एकदम वाह कितना अच्छा लुक है इसका, खूब सुंदर। ये है साइकिल, कितनी प्यारी साइकिल है बच्चों, एकदम वाह। ये हैंडल है इसका, वाह कितनी अच्छी साइकिल है, एकदम सुपर है। ओ हो ये चलती है, वाह कितना अच्छा लुक है इसका, एकदम सुपर है साइकिल। वाह ये है मुर्गा, कितना प्यारा सा प्यारा मुर्गा है, एकदम बेस्ट है, वाह वेरी नाइस, गजब। एक और बुलडोजर, कितना प्यारा है ये बुलडोजर, तो बहुत खूबसूरत बुलडोजर है, एकदम वाह वाह कितनी अच्छी गाड़ी है, एकदम वाह सुपर। वाह ये है एरोप्लेन बच्चों, कितना प्यारा प्लेन है, एकदम बेस्ट है, कितना बड़ा है प्लेन, एकदम वाह कितना अच्छा गुड है इसका लुक, एकदम बहुत खूबसूरत है। वाह सुपर पावरफुल है, एकदम बेस्ट है। वाह ये है कामीश गाय, कितनी प्यारी गाय है, एकदम वाह गुड लक है, बहुत खूबसूरत गाय है। वाह एक लग्जरी कार है, येलो कलर की गाड़ी है, बहुत पावरफुल गाड़ी, ये एकदम दमदार है, वाह एकदम बेस्ट है। वाह वाह ये है लग्जरी बस है, बहुत खूबसूरत है। वाह ये लग्जरी बस है, कितनी अच्छी है, एकदम वाह क्लीन है, बहुत खूबसूरत। वाह ये है छोटी सी क्रेन गाड़ी, वाह कितनी अच्छी क्रेन गाड़ी है, एकदम ब्यूटीफुल है, बहुत सुंदर है। ये है जेसीबी गाड़ी, कितनी अच्छी जेसीबी गाड़ी है, सामान लोड करने वाली है, आगे सामान लोड करती है, एकदम उठाकर इधर से लोड करने वाली होती है, कितनी अच्छी है, एकदम ब्यूटीफुल है। ये है बाइक, कितनी प्यारी बाइक है, बहुत खूब सुंदर मोटरसाइकिल है, एकदम वाह। ये है ट्रेन गाड़ी, आगे इंजन है, पीछे डब्बा है, कितना अच्छा है, ओहो कितनी अच्छी है ट्रेन गाड़ी, एकदम बच्चों
एकदम फिटनेस है। बहुत खूबसूरत है ट्रेन गाड़ी, एकदम पावर है। ये है छोटा सा डंपर, कितना प्यारा डंपर है, एकदम बेस्ट। यह लग्जरी कार है, कितनी बेस्ट है लग्जरी कार बच्चों, चलती है, कितनी अच्छी गाड़ी है, एकदम देखने में सुपर है। वाह, यह मिक्सर, सीमेंट बनाने वाला मिक्सर, कितना प्यारा सा प्यारा मिक्सर है, एकदम वाह, चलता है ये, वाह यूँ करके चलता है, ये खूबसूरत है, एकदम बेस्ट। वाह, ये ट्रक बड़ा वाला, कितना प्यारा ट्रक है, एकदम दमदार है, कितना फ्यूचर है इसका, एकदम वाह गुड है। वाह, ये टॉम ट्रेन गाड़ी, कितनी प्यारी टॉम ट्रेन है, एकदम बेस्ट पावरफुल दमदार गाड़ी है, बहुत खूबसूरत है। वाह, ये छोटी सी एकदम गाड़ी है, कितनी प्यारी सी प्यारी गाड़ी है, वाह एकदम सुपर है, ये भी बुलडोजर है। वाह, यह पावरफुल टैंक है, युद्ध में काम आने वाला तोप है इस पर लगी हुई। कितनी अच्छी गाड़ी है, एकदम युद्ध में काम आने वाले। वाह, यह सुपर, कितना प्यारा प्यारा कंटेनर है, एकदम पावरफुल है। एक और है, आसमानी कलर का, एकदम बेस्ट है, कितना अच्छा लुक दिया हुआ है, एकदम सुपर। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए, चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। गुड, थैंक यू, धन्यवाद।